एक छोटी सी नकली सिटी को धातु की प्लेट पर रखा गया और वो प्लेट एक चलती हुई कन्वेयर बेल्ट के ऊपर थी। जैसे ही प्लेट बेल्ट में फंसती है वो धीरे धीरे नीचे खींचने लगती है और झुकते झुकते उसमें बहुत ज्यादा ऊर्जा जमा होने लगती है। फिर अचानक प्लेट छूट जाती है और सारी ऊर्जा और एक ही पल में बाहर निकलती है, जिससे पूरी छोटी सिटी जोर से हिल जाती है। यही असल में होता है जब पृथ्वी की एक टेक्टोनिक प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे खिसकती है। अगर घर्षण बहुत ज्यादा हो जाए तो ये अचानक फट सकता है और कुछ ही मिनटों में पूरे शहर तबाह हो सकते हैं।